क्या आप मेरे पांडा पापा हो? नहीं। फिर क्या आप मेरे पांडा पापा हो? नहीं। ओ अच्छा, फिर आप ही हो क्या मेरा पांडा पापा? हाँ बेटा, मैं ही हूँ तेरा पांडा पापा। अरे वाह, मेरा रंग तो वापस मिल गया। क्या आप मेरा हाथी पापा हो? नहीं बेटा। फिर क्या आप हो मेरा हाथी पापा? हाँ बेटा, मैं ही हूँ तेरा हाथी पापा। अरे वाह, मेरा रंग तो फिर से वापस मिल गया। क्या तुम मेरे घोड़े पापा हो? हाँ बेटा, मैं ही हूँ तेरा पापा। अरे ये क्या, मेरा रंग वापस क्यों नहीं मिल रहा है? पापा रुको रुको, मैं मैजिक करके तुम्हारे रंग को लेके आता हूँ। लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो के एक